बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। कैसे हैं आप सब? उम्मीद है खैरियत से होंगे। आज का हमारा टॉपिक है कफ़ यानी खांसी। ये एक कॉमन प्रॉब्लम है जो सर्दी, ठंड लगने, इन्फेक्शन या एलर्जी की वजह से हो सकती है। यहाँ मैं कुछ होम्योपैथिक मेडिसिन बताती हूँ जो यूज़ करने से खांसी ठीक हो सकती है। अगर खांसी अचानक ठंड लगने से हो और रात को बढ़ जाए तो एकोनाइट नैप 30 पोटेंसी में बेस्ट है। अगर खांसी हार्ड, ड्राई और चेस्ट पेन के साथ हो तो ब्रायोनिया एल्बा 30 पोटेंसी में फ़ायदेमंद हो सकती है। लेकिन अगर गला लाल, सूजन वाला और कफ बार्किंग हो तो ऐसी सूरत में बेलाडोना 30 बेहतरीन फार्मूला है। याद रखें, दवाई हमेशा मरीज़ के सिम्टम को देखकर तजवीज़ की जाती है, इसलिए किसी क्वालिफाइड होम्यो डॉक्टर से मशवरा ज़रूरी है। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें।